So it's our last day here at Paro. So today plan is like very simple. We'll be moving towards the Funchiling, the border town, and we'll be staying at Jaigaon. Tomorrow we'll be returning to Kolkata. So like last breakfast at this beautiful hotel Khamsu at Paro. So I have taken upma, fruits, and I have some tea. Yeah, tea. Oh, we have taken right some hot tea. Chocos. Done with our breakfast, now we'll be starting our journey to Funchiling like in some 5 minutes. Talking about this beautiful hotel, Hotel Khamsu at Paro, our stay was quite pleasant and the hospitality was too good. Agar aap Paro aa rahe ho aur koi 3-star hotel lena ho to Hotel Khamsu mein highly recommend karta ho. Yahan ka service, food bahut badhiya tha. Saying goodbye to this beautiful city Paro, it's always heartbreaking, you know, but you never know that maybe some beautiful destinations are waiting for us in near future. We have just stopped in front of a fruit market where we are buying Prisimon, famous apple of Bhutan, banana, mirchi, red chili. This is a red one. Size dekho iska. This is a green one. Cauliflower. Give one. I will also have. Small one. Yeah, thanks. Yeah, thanks. Chalo. Thank you. Bye bye. On our way to Funchiling, we have just stopped in front of a temple which is like under construction. अभी तो under construction है, उसी के लिए कोई ticket, entry fee वगैरह कुछ नहीं है. So what I came to know, once the construction part is done and it's open for tourists, then definitely they will have a proper entry fee. And देखा जाए तो एकदम पहाड़ों के एकदम ऊपर है, मतलब एकदम top में. हम लोगों ने एक diversion लिया, तो ये मंदिर में जाके हम लोग पहुँचे. और नीचे से वो डाइवर्शन के वहाँ से हम लोग Funchiling की तरफ आगे जाएंगे इसके बाद. जस्ट सी दिस ब्यूटीफुल आर्किटेक्चर एंड द डिज़ाइन, टिपिकल भूटानीज आर्किटेक्चर. एंड वो वहाँ से आप लोगों को Funchiling दिखेगा, टॉप व्यू एकदम. यहाँ का एम्बियंस बहुत ही सही है. देखो पीछे वहाँ पे बैठने का भी जगह है और पूरा व्यू का मज़े भी आप ले सकते हो. यहाँ से Funchiling दिखेगा, सी ऑन दैट साइड. On that side is Funchiling. Bhutan का खासियत यही है कि चारों तरफ आपको बहुत सारा ग्रीनरी एंड फॉरेस्ट दिखने को मिलेगा. देखो पूरा ग्रीन ही ग्रीन है पीछे. यहाँ का जो लॉ है, लाइक वहाँ पे भी मेंशन है कि आप लोगों को 60-70% फॉरेस्ट को प्रिजर्व करना ही पड़ेगा. Thank you.
रीच फुनशिलोंग ऑन टाइम. थोड़ा बहुत यहाँ पे ट्रैफिक जैम है, उसी के लिए हम लोगों ने गाड़ी वहाँ पे छोड़ा और ये पासपोर्ट कैरी कर रहे हैं बिकॉज वी नीड टू क्रॉस द पेडेस्ट्रियन टर्मिनल. ये आ गया गेट हम लोगों के सामने. दिस इज इट, सो लेट्स गो एंड क्रॉस द पेडेस्ट्रियन टर्मिनल एंड देन वी विल बी एंटरिंग इनटू आवर मदरलैंड इंडिया. आप जब भूटान से इंडिया में एंट्री कर रहे हो तो ये अलग सा गेट है, यहाँ से आप लोगों को एंट्री करके यहाँ पे लाइन पे आना पड़ेगा. एक सेकेंड, ये क्या बंद करिए इसको. बंद है, बंद. तो ये आ गए हम लोग बॉर्डर क्रॉस करके इनटू आवर मदर लैंड फाइनली 6 दिन के बाद अपना देश में. एक चीज मैं दिखा देता हूँ, जब आप भूटान से इंडिया की तरफ एंट्री लोगे तो यहाँ पे लिख दिया है डिपार्टेड ऑन व्हिच डेट, दिस वाज द एंट्री एंड दिस इज द डिपार्चर डेट, पूरा क्लियरली मेंशन्ड है. सो वी आर हियर द सेम होटल, होटल सत्यम, इन फ्रंट ऑफ द भूटान गेट एट जयगांव एंड वी विल बी सेइंग गुड बाय टू आवर गाइड टेंडिम भाई. हियर इज अर्णव, इफ यू आर कमिंग टू भूटान यू कैन कॉन्टैक्ट डायरेक्टली टंडिम भाई. मैं नंबर और डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा. बहुत ही लाइक सही से घुमाया हम लोगों को, वेरी शाई एंड जॉली गाई, सो यू कैन कॉन्टैक्ट हिम डायरेक्टली ऑन द गिवन नंबर, दैट इज द भूटान इज नंबर, यू कैन व्हाट्सएप हिम ऑल्सो. तो ठीक है टंडिम भाई, okay, have a safe journey. You will say, you want to say anything like goodbye in Bhutanese language, Jongkha? Nishimbe jinda charangi, same guy, I'm very happy. Nice meeting two of you. Same here. And we are also inviting you to come to Kolkata once. Yes. No, we will definitely accompany you. Contact us. Okay. We'll be in contact. Okay. Yeah. Have a safe journey to office. Let's meet you directly at the hotel balcony. I thought of making this video slightly interactive. That's why I am going to share my overall experience about Bhutan with you people. देखो पहली बात तो ये है, भूटान ट्रिप अभी पहले की तरह इतना सस्ता नहीं रहा, बहुत सारा रूल्स वगैरह चेंज हो गया है. इसका रीजन मैं बोलता हूँ, आपको SDF या सस्टेनेबल डेवलपमेंट फीस के नाम पे पर डे 1200 रुपये करके देना पड़ेगा. सेकेंड वन, गाइड का कॉस्ट 1500 से 2000 पर डे. तो मान लीजिए अगर आपका आइटिनरी है 6 दिन का तो गाइड को आपको 7 दिन का पैसा देना पड़ेगा बिकॉज ही विल बी कमिंग डायरेक्टली फ्रॉम पाड़ो और थिम्पू. थर्ड वन इज द ट्रैवल इंश्योरेंस फीस, दैट इज 600 पर पर्सन. ये पर डे बेसिस पे नहीं होता है, आप जितना दिन चाहो रहो, एक ही अमाउंट 600 आपको देना पड़ेगा. ये सब भी छोड़ के आप जितना भी टूरिस्ट स्पॉट या साइट सीन विजिट करोगे उसका जितना भी एंट्री फी था कोविड के पहले और कोविड के बाद पूरा डबल हो गया है. फर्स्ट वन इज बुद्धा डोडेमा, उसका प्राइस है 1000 न्यूल्ट्रम पर पर्सन. सेकेंड वन टाइगर नेस्ट जो हम लोगों ने ट्रेक किया, उसका प्राइस है 2000 न्यूल्ट्रम पर पर्सन. थर्ड वन इज ककिन रिजर्व, टकिन रिजर्व इज लाइक 300 पर पर्सन. पुनाखा जोंग 1000 पर पर्सन. एंड द लास्ट वन इज सिंपली भूटान म्यूजियम, जो पहले दिन हम लोग थिम्पू में देखे थे, उसका प्राइस है 700 न्यूल्ट्रम पर पर्सन. तो ये सब मिला के हम लोग का जो पूरा ट्रिप का कॉस्ट था पर हेड चला गया ऑलमोस्ट 48,000 to 50,000, मतलब दोनों का मिला के लगभग 1,00,000. नाउ आई एम गोइंग टू शेयर सम की अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट दिस कंट्री भूटान. फर्स्ट इज इसका जो करेंसी है, इसका नाम है न्यूल्ट्रम. 1 न्यूल्ट्रम इज इक्वल टू 1 INR, सेम वैल्यूएशन पे आता है और भूटान के हर जगह इंडियन करेंसी एक्सेप्ट होता है और ऑफिशियल लैंग्वेज है जोंगखा. तो इसके ऊपर मैंने एक सैम्पल वीडियो बनाया है, वो पहले देख लो. लेट मी शो यू अ सैम्पल ऑफ भूटानीज करेंसी, दैट इज न्यूल्ट्रम. ये 5 रुपये का करेंसी है और पीछे है टाइगर नेस्ट, 5 न्यूल्ट्रम इट्स रिटन हियर. 1 INR इक्वल टू 1 न्यूल्ट्रम, तो वैल्यूएशन के हिसाब से दोनों सेम ही है. सेकेंड वन इज इन जोंगखा, भूटान को जाना जाता है द लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन्स, मतलब ड्रुक यल. ऐसा नाम क्यों हुआ? बिकॉज जब थंडर स्टॉर्म होता है अमंग दिस वैलीज इन भूटान, दैट मेक्स अ ग्राउलिंग साउंड, दैट्स वाई ये नाम है इसका, लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन. थर्ड इज लाइक क्वाइट इंटरेस्टिंग, भूटान में बेसिकली GNH ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस मेजर होता है इंस्टेड ऑफ GDP लाइक अदर कंट्रीज. आप सुन के ये अज्यूम कर सकते हो कि भूटान के लोग कितना खुश रहते हैं एंड एट द सेम टाइम इट इज रिगार्डेड एज द हैप्पीएस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड, ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस, क्वाइट फैसिनेटिंग. फोर्थ वन इज अनदर अमेजिंग थिंग, पूरा भूटान कंट्री में कहीं पर भी आपको ट्रैफिक लाइट नहीं दिखेगा. एक रास्ते पे गाड़ी वगैरह चलते हैं, दैट इज कंट्रोल्ड बाई
पुलिस मैनुअली, कहीं पर भी ट्रैफिक लाइट नहीं दिखेगा। नाउ द फन फैक्ट अबाउट थिम्पू इज इट इज द ओनली सिटी इन द वर्ल्ड वेयर देयर इज नो ट्रैफिक लाइट्स। यू कैन सी द स्ट्रीट्स आर क्वाइट बिजी, एट द सेम टाइम नो ट्रैफिक लाइट्स आर देयर। बेसिकली इट इज ऑपरेटेड मैनुअली बाय द लोकल ट्रैफिक पुलिस ओनली। आई डोंट नो हाउ दिस पीपल ड्राइव देयर कार्स ड्यूरिंग बिजी टाइम्स, बिकॉज इंडिया और अदर एशियन कंट्री में तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो गाड़ी का जितने भी ड्राइवर्स लोग हैं ना, कभी किसी को ओवरटेक रूल तोड़ के नहीं करते, ये सबसे खास बात है। फिफ्थ वन इज भूटान इज द होम ऑफ द हाइस्ट अनक्लाइम माउंटेन इन द वर्ल्ड। उसका नाम है गैंगकर फुनसुम, जिसका अल्टीट्यूड है अराउंड 24,836 फीट। बिकॉज भूटान में माना जाता है कि 18,000 फीट के ऊपर कोई अगर ऑल्टीट्यूड वाला कोई माउंटेन है तो उसको क्लाइंब करना ठीक नहीं है, दैट्स वाई दैट इज लाइक अनक्लाइम। तो इसके ऊपर ही मैंने एक फुटेज बनाया फ्रॉम द डोचुला पास, वो देख लो आप। सो वी आर वेरी लकी दैट वी केम ड्यूरिंग नवंबर, ड्यूरिंग अक्टूबर टू डिसम्बर ऑल द पिक्स आर विजिबल। बहुत सुंदर है इधर सारे पिक्स, ऑन दैट साइड द ब्यूटिफुल स्टनिंग डोचुला पास ऑन द वे टू पुनाखा। नेक्स्ट पॉइंट इज एज पर द लॉ 72% ऑफ द लैंड ऑफ भूटान इज कवर्ड बाय ग्रीन फॉरेस्ट, मतलब चारों ही तरह आपको ग्रीन ही ग्रीन दिखेगा। एंड इज ऑल्सो नोन एज द कार्बन नेगेटिव कंट्री इन द वर्ल्ड, मतलब मान लो कि 1-2% कार्बन एमिशन होता भी हो तो दैट इज गेटिंग न्यूट्रलाइज बाय द अमाउंट ऑफ फॉरेस्ट दे आर हैविंग। नेक्स्ट इज भूटान इज द लास्ट कंट्री टू इंट्रोड्यूस टीवी एंड इंटरनेट अमंग पीपल, इट वॉज इन द ईयर 1999। भूटान में कहीं पर भी आपको कोई भी स्लॉटर हाउसेस नहीं दिखेगा, बट यहाँ का लोग नॉनवेज खाते हैं। जितना भी मतलब चिकन फिश वगैरह है वो सब बाहर कंट्री मतलब इंडिया से इम्पोर्ट होता है। लाइक वी से हाई और हेलो इन भूटान, इट इज नोन एज कुजुजम्पो। कुजुजम्पो मीन्स हाई और हेलो। मैंने बहुत लोगों को रस्ते पे ऐसे कुजुजम्पो बोला, वो वाला सैंपल फुटेज भी आप देख लो। कुजुजम्पो ला, कुजुजम्पो, हेलो हेलो हेलो, कुजुजम्पो ला, कुजुजम्पो, कुजुजम्पो ला, कुजुजम्पो ला, कुजुजम्पो। इन भूटान द नेशनल अटायर ऑफ मेन इज नोन एज गो GHO एंड लड़कियों का है किरा KIRA, गो एंड किरा। This is the dress that Bhutanese men wear during their work or if they are entering in the monastery. It is called go, GHO. And the traditional dress of women is known as kira, KIRA, go and kira. Bhutan में बोला जाता है कि कोई भी लोग homeless नहीं है। If मान लो अगर आप homeless हो, तो अगर आप king के पास जाओगे, तो he will provide a piece of land where you can produce your own vegetables and do farming. Next point is Bhutan has never been colonized by any other country. That's why maybe this is the reason yahan ka log itna khush rehte hai, like the most happiest country in the world. So another key point is like yahan ka jo gaadi ko number plate hai na, bahut hi matlab alag kisam ka hai, not like our India. Ab maan lo bahut sara categorization hai. Let me give an example. BT stands for Bhutan Transport. To hum log ko jo gaadi hai, this is Bhutan Transport ke liye use hota hai. Pause the video and just have a look all the acronyms of Bhutan number plates. In the entire Bhutan, they are trying to produce 100% organic vegetables. Like no chemicals and pesticides are getting used. हम लोगों ने local Paro city में एक जगह पे गए थे farmhouse पे, जहाँ पे हम लोगों ने lunch किया. Everything that was been given to us that was organically produced in their farmland. This is pumpkin soup. This is आलू का कोई तो सब्जी होगा. एक और vegetable. And this is the chili salad, you can say like salad only. Chicken for two people, chicken curry. Last but not the least is currently Bhutan is seeing three generations of king, matlab present jo king hai wo bhi hai, uska jo pitaji the former king wo bhi zinda hai, and jo future king hone wala hai matlab present king ka beta wo bhi hai. To three generations of king are there. This is like first time in the history of Bhutan. एंड मैंने एक पिक्चर लिया, वो पिक्चर आप ध्यान से देखो, जो रॉयल फैमिली के लोग होते हैं ना वो यहाँ पे एक येलो कलर का स्कार्फ पहनते हैं। सात दिन पहले जो सफर हम लोगों का शुरू हुआ था वो इतना जल्दी कैसे खत्म हो गया पता ही नहीं चला, बट जो भी हो जैसा भी हो इट वॉज वेरी
good experience staying at Bhutan. So with that sir, aaj ke vlog ko yahi pe khatam karta hu. I hope you guys have really enjoyed this entire Bhutan series and I hope you people have gotten proper idea if you want to come from India to Bhutan. As always, if you are new to the channel, then do subscribe my channel Abong Wayfarer to get notified about our upcoming travel series. Besides, you can DM your queries on Instagram as well as iamroy92. Till then, goodbye, take care, see you soon.